हेलो दोस्तों, तो आज का जो व्लॉग है वो बहुत ही स्पेशल और छोटा सा होने वाला है। एक्चुअली मैं आप लोगों को लेकर जा रहा हूँ शिलोंग में उमियाम लेक पर, और वहाँ पर थोड़ा बोटिंग वोटिंग करेंगे। अच्छा व्लॉग होने वाला है, एंड तक जरूर देखना। और अगर चैनल पर नए हो तो उसको सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन ऑन कर देना। अभी यहाँ से हम लोग चेरापूंजी भी जाने वाले हैं और वहाँ भी बहुत अच्छे से शॉट्स होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।